पेशावर ज़ल्मी के प्लेयर्स और टीम मैनेजमेंट का तुर्की और शाम के ज़लज़ला मुतासरीन से इजहारी यकजहती। पेशावर ज़ल्मी के हेड कोच डैरन सेमी का कहना है कि पेशावर ज़ल्मी इस मुश्किल घड़ी में तुर्किया के अवाम के साथ है। कप्तान बाबर आजम ने कहा, पेशावर ज़ल्मी के साथ मिलकर तुर्किया के अवाम को सपोर्ट करें। Messages to all the families who have been affected by the devastating earthquake in Turkey. We as the Peshawar Zalmi franchise want you to know that we are here with you, we are here to support you. We cannot imagine the pain you're going through, but whatever we could do as a Zalmi family, we are here for you. Stay strong and you will bounce back because you are strong and powerful. But Zalmi is here for you. अस्सलाम वालेकुम। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि टर्की में जो हमारे भाई और जो वहाँ पे ज़लज़ला आया, जो सारे भाई हमारे वहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं, तो आए हमारे साथ ज़ल्मी फैमिली के साथ मिलकर उनको सपोर्ट करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ वहाँ ब्याज और टर्की में ये जो ज़लज़ला आया था उसमें हम अपने टर्की भाइयों के साथ खड़े हुए हैं और हम पेशावर ज़ल्मी उनका साथ देंगे और उनको सपोर्ट। Hi, this is Saqib Al Hassan and I'm deeply sorry what had happened in Turkey and Syria. We Zalmi family are always with you. My name is Tom Shola-Cadmore and Peshawar Zalmi family is with all the victims in Syria and Turkey in this recent earthquake. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद हारिस और जिस तरह के आप सबको पता है कि तुर्की में ज़लज़ला आया है, तो हम इस मुसीबत की घड़ी में तुर्की के बहन भाइयों के साथ हैं और एज ए ज़ल्मी फैमिली आप लोग अकेले नहीं है, हम आपके साथ हैं।